हेलो किड्स। आज की इस वीडियो में हम लोग सीखने वाले हैं बर्ड्स नेम, पक्षियों के नाम। मैना मीन्स मैना, हैन मीन्स मुर्गी, बैट मीन्स चमगादड़, काइट मीन्स गरुड़, पीहन मीन्स मोरनी। मैना M Y N A। मैना मीन्स मैना, hen H E N, hen means मुर्गी, bat B A T, bat means चमगादड़, kite K I T E, kite means गरुड़, peahen P E A H E N, पीहन मीन्स मोरनी। ये है बर्ड्स नेम। अगर किड्स आपको आज की वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। बाय।